अगर किसी भाई को आजकल हैवी इम्प्लीमेंट के लिए जॉन डीरे 3 सिलेंडर से 4 सिलेंडर करना है, 4 सिलेंडर का इंजन हमारे पास बिल्कुल नए ब्रांड न्यू इंजन आए हुए हैं जी। आप ये देख सकते हो, वो देख सकते हो, पूरा सेट का सेट पूरे नए इंजन है बिल्कुल। आप कंडीशन देख सकते हो इंजनों की, पूरे कंप्लीट इंजन है 4 सिलेंडर के, 4 सिलेंडर जॉन डीरे के। किसी भाइयों को 3 सिलेंडर से उतार के 4 सिलेंडर रखना है इंजन, तो हमारे पास इंजन आ रखे हैं जी। ये इंजन देखो जी, ये पड़े हैं जी, वो पड़े हैं जी। पुराना इंजन ले आओ जी, पूरे दाम में काटेंगे जी, 4 सिलेंडर नए इंजन दे देंगे जी।